तो भाई लोग अपन निकल गए हैं घर से तेल फूकने के लिए। तो भाई काफ़ी तेल फूकने के बाद अपन पहुंच गए हैं अपनी चीनी मिल में। क्यों भाई अपनी चीनी मिल में था, अपन को था कुछ काम। तो भाई अपन ने जल्दी जल्दी भाई काम सुलटाया जो भी अपनी चीनी मिल में था। और भाई उसके बाद मिल गई अपन को बच्चा गैंग। उसके बाद भाई अपने भाई लोग आ गए, तो भाई उनके साथ बनाई अपन ने कई रीलें। तो भाई रील बनाने के बाद जैसे ही हम देखते हैं तो अपनी भाई यूट्यूब पे हो चुकी थी 1 लाख की फैमिली कंप्लीट। तो भाई उसके लिए हमने रास्ते में से लिया केक। भाई लोग आपको पता ही हम गांव से हैं, तो भाई अपन लोग तो ऐसा ही है, ट्रैक्टर उक्टर पर रख के केक काटते हैं। तो भाई हमने केक काटा। तो भाई लोगों नेक्स्ट वीडियो में आने वाला है काफी तगड़ा सरप्राइज। तो भाई उसके लिए आईडी कर लो फॉलो, और भाई आपको नए सरप्राइज के साथ मिलते हैं नई वीडियो के साथ।